चला अच्छा लग रहा था मुझे तो, और भाई ने इसके पैसे मांगे 2000 और अभी कहा कि ये 1500 को दे देना। इसकी हड्डी नीचे से जिग जैग है, बिल्कुल जिग जैग है और बंद जोड़ का है ये अच्छा। बाकी फैसला आप कीजिएगा कि आपको कैसा लगा, आप अपना फीडबैक दिया करें दोस्तों। ये नहीं इसके ऊपर ये सियालकोटी दिखाना। ये कितने की है? ये भी 2000 साजी भाड़ा ही पड़ ले 2000 ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦਿਓ। तो महंगे 2000 ਦਾ महंगे भी है ना, ਤੁਸੀਂ नहीं इससे भी महंगे ने, ऐसे भी महंगे भी है ना, महंगे भी ऐसे महंगे है ना। मैं तो ਜਿਹੜਾ ਫੜ ਰਿਹਾ 2000 ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ।